दोस्तों आज हम करेंगे सिंगर कंपनी की 7 किलो की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को रिपेयर। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो इसका जो पल्सेटर है, एक साइड तो सही घूम रहा है, दूसरी साइड नहीं घूम रहा है। और फिलहाल अभी ये किधर की साइड भी नहीं घूम रहा है, सिर्फ मोटर घूम रही है, आप देख सकते हो। और दूसरा इसमें करंट लग रहा है। तो इसके हमने प्लग को निकाल लिया है। प्लग को निकालने के बाद में अब हम बेल्ट को चढ़ाएंगे, क्योंकि इसकी मोटर पे पानी गया है गियर बॉक्स लीक होने की वजह से। तो हमें इसकी दोनों चीज़ें चेंज करनी पड़ेंगी। अभी हमें चला करके चेक कर रहे हैं इसको, तो आप देख सकते हो एक साइड ये बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है और दूसरी साइड में ये सही घूम रहा है। अब आप देख सकते हो इस साइड में ये बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है और काफ़ी अलग तरीके की आवाज़ कर रहा है। तो इस तरीके की आवाज़ को दूर करने के लिए हम लेकर के आ चुके हैं इसके लिए गियर बॉक्स और वाश मोटर। तो आप देख सकते हो वॉशिंग मशीन को हमने पूरा खोल लिया है। अब हम इसमें सबसे पहले गियर बॉक्स को कस लेंगे। इस गियर बॉक्स को टाइट करने के लिए 6 स्क्रू हैं और 6 स्क्रूओं को हमने लगा लिया है। अब हम आमने सामने के स्क्रू को टाइट करेंगे। आप देख सकते हो आमने सामने के स्क्रू को हम टाइट कर रहे हैं और अच्छे से टाइट कर लेंगे। सारे स्क्रूओं को एक बार फिर से चेक कर लेंगे। गियर बॉक्स के सारे स्क्रू हमने अच्छे से टाइट कर लिए हैं। गियर बॉक्स कंप्लीट हमारा कस चुका है, आप देख सकते हो। अब हम बास मोटर को फिट कर रहे हैं और बास मोटर में 3 नट बोल्ट हैं, आप देख सकते हो। और नट बोल्ट को हम अच्छे से टाइट कर लेंगे और इतना टाइट भी नहीं करेंगे कि हमारा बेस ख़राब हो जाए, क्योंकि कुछ मशीनों का बेस इस तरीके से आता है, अगर आपने ज़रा सा भी नट बोल्ट को टाइट कर दिया तो बेस हमारा क्रैक हो जाता है। तो हम नॉर्मली टाइट करेंगे और इस तरीके से टाइट कर लेंगे कि हमारी मोटर चलने पे इधर उधर नहीं हिले। तो आप देख सकते हो टी गोटी की मदद से हम इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। मोटर के नट बोल्टों को हमने तीनों को बराबर कस लिया है। उसके बाद में हम मोटर के कनेक्शन कर लेंगे और कनेक्शन करने के बाद में इसके बेस वगैरह को हम अच्छे से कस के फिर इसको हम चला करके देखेंगे। कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हो हम बेस को फिट कर लेंगे। इसके बेस में जितने भी स्क्रू हैं उनको हमने कस लिया है। वाश मोटर की गियर बॉक्स पे हमने बेल्ट को चढ़ा लिया है और आप देख सकते हो कपलर में इसके ग्रुप को हमने सेट कर लिया है। अब हम इसके नट बोल्ट को भी अच्छे से टाइट कर देंगे। आप देख सकते हो इस नट बोल्ट को हमने टाइट कर लिया है। अब हम दोनों को चला करके चेक करेंगे तो वाश मोटर हमारी अच्छे से चल गई है। अब हम स्पिन को भी चला करके देखेंगे। आप देख सकते हो ड्रायर भी हमारा अच्छे से रन कर रहा है। जो भी मशीन की प्रॉब्लम थी वो दूर हो चुकी है। अब इसमें करंट भी नहीं आ रहा है। जो करंट आ रहा था वो मोटर पे पानी गया था, जिसकी वजह से मोटर शॉर्ट हो गई थी। अब आप देख सकते हो इसके पल्सलेटर को भी कस लेंगे और हम इसके जो पीछे ड्रेन वाला फीता है उसको भी अच्छे से लगा लेंगे। सारी चीज़ें कंप्लीट कसने के बाद में हम इसके बैक पैनल को भी कस देंगे।
है। पल्सलेटर को कसने के बाद में हम एक बार चला करके देख लेंगे। इसके बाद में हम बैक साइड में और देखेंगे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। हमने बास मोटर को भी चला लिया, आप देख सकते हो। और अब हम स्पिन को भी चला करके देखेंगे। तो आप देख सकते हो टाइमर को हमने घुमा लिया है। अब हम इसके स्पिन को चला करके देख रहे हैं तो एकदम ही मस्त चल रहा है। इसकी सारी चीज़ें हमने चेक कर ली हैं। इसके ड्रेन फीता को भी लगा दिया है, इसके बैक पैनल को भी हमने कस दिया है। अब इसमें हम पानी डाल करके चला करके देख रहे हैं तो आप देख सकते हो जो भी प्रॉब्लम थी इसकी दूर हो चुकी है। अब हम एक बार इसके स्पिन को भी चला करके देख लेंगे तो ये भी एकदम परफेक्टली रन कर रहा है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।